एरोप्लेन के बारे में 4 ऐसे फैक्ट्स जो आपने शायद ही सुने होंगे। नंबर 1, एरोप्लेन के टायर में नॉर्मल हवा की बजाय हीलियम गैस भरी जाती है। ये वही गैस है जो बच्चों वाले गुब्बारों में भरी जाती है। दरअसल हीलियम गैस काफी हल्की होती है और एरोप्लेन को उड़ने में काफी मदद करती है। नंबर 2, प्लेन में 80% दुर्घटना की संभावना तब होती है जब प्लेन लैंड या टेक ऑफ कर रहा होता है, और 20% दुर्घटनाओं की संभावना तब होती है जब प्लेन या मौसम में कोई खराबी आ जाती है। नंबर 3, एरोप्लेन में मर्क्यूरी ले जाना बैन होता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि पूरा प्लेन एल्यूमिनियम का बना होता है और मर्क्यूरी का एक छोटा सा टुकड़ा पूरे प्लेन को तबाह करने के लिए काफी होता है। नंबर 4, क्या आपने कभी सोचा है एरोप्लेन सफेद रंग का ही क्यों होता है? दरअसल एरोप्लेन को ज्यादा ऊंचाई पर सूरज की गर्मी से बचाने के लिए एरोप्लेन को सफेद रंग का बनाया जाता है।